टूथपेस्ट ले लगा देता। अब ये लगा लेना। तो इसने कौन सा प्रेस करना था मुंह पे? ये तो बड़ी आंखें मारता था। वो जेल। ये तो वो है, कैंटीन से फ्री मिली थी। दांत निकाल ला साला। और बस कर, बैटरी खराब हो रही है। जाग गया कुत्ता। हो गया अब। कह रहे एम्बेरस हो गया अपन।